الحمد لله الذي رفع السماء بقدرتي وتحى الأرض بمشيتي وخلق الخلائق بإرادتي الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرعة الصالحة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے محترم سامعین کیا آپ کو معلوم ہے دنیا کی سب سے بڑی اور حیرت انگیز دیوار کون سی ہے یاجوج ماجوج کون ہے اور ان کا اس دیوار سے کیا لینا دینا ہے کیا آپ جانتے ہیں یاجوج اور ترکوں کے مابین تعلقات کیا ہیں کیا آپ کو معلوم ہے دوزخ میں سب سے زیادہ کون سی قوم داخل ہوگی اگر نہیں تو میں آپ کو مکمل بتاؤں گی قرآن مجید یاجوج ماجوج کے حوالے سے صاف اور واضح گواہی دیتا ہے کہ دو وحشی اور خونخوار قبیلوں کے نام تھے وہ لوگ اپنے ارد گرد رہنے والوں پر بہت ظلم اور زیادتیاں کرتے تھے مفسر علامہ طباطبائی نے اپنی کتب المیزان میں لکھا ہے کہ توریت کی تمام مجموعی باتوں سے معلوم ہوتا ہے یاجوج اور ماجوج بڑے بڑے قبیلے تھے شمالی ایشیا کے دور دراز علاقے میں رہتے تھے یہ جنجو غارت گر اور ڈاکو قسم کے لوگ تھے تاریخ کی بہت سی دلائل کے مطابق زمین کے شمال مشرق مغولستان کے اطراف میں گزشتہ زمانوں سے جوش مارتا ہوا سمندر موجود تھا یہاں کے لوگوں کی آبادی بہت تیزی سے پھلتی پھولتی تھی آبادی زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ لوگ مشرق یا مغرب کے سمت نیچے کی طرف چلے جاتے تھے اور سہل روان کی طرح ان علاقوں میں پھیل جاتے تھے اور پھر وہاں سکونت اختیار کر لیتے تھے تاریخ کے مطابق سیلابوں کے مانند ان قوموں کے اٹھنے کے دور گزرے ہیں یاجوج ماجوج دو قبیلوں یا دو قوموں کا نام ہے جو کہ حضرت آدم علیہ السلام اور یافیر علیہ السلام کی نسل سے ہیں ترک کا جد اعلیٰ ہے اور ترک اس خاندان کی ایک شاخ ہے گویا لفظ ترک سے متروک مشتق ہے اور یہ لوگ کافر ہیں اور دوزخی ہیں اور اس قدر کثیر اور بے شمار ہیں کہ ان میں اور اہل بہشت میں وہ نسبت ہے جو ایک اور ایک ہزار ہے جو لوگ دوزخ میں داخل ہوں گے ان کی اکثریت یاجوج اور ماجوج کی ہوگی بخاری کی حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیں گے کہ اپنی اولاد سے دوزخ کا لشکر جدا کیجئے عرض کریں گے کہ کس قدر ارشاد ہوگا کہ ہر ہزار سے ایک کم ہزار اور بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ یاجوج اور ماجوج آدم علیہ السلام کی اولاد سے تو ہیں مگر حضرت بی بی حوا علیہ السلام اللہ کے بطن سے نہیں گویا وہ عام آدمیوں کے محض باپ شریک بھائی ہیں بعض کہتے ہیں یاجوج اور ماجوج ترکوں کے دو قبیلے ہیں کیونکہ محترم سامعین میں آپ کو پہلے ہی واضح کر چکی ہوں کہ یاجوج اور ماجوج یافیس بن نون کی اولاد میں سے ہیں مگر ان کی سرکشی کی وجہ سے اس وقت کے بادشاہ ذوالقرنین نے ان کے راستے کو جو دو پہاڑوں کے درے میں موجود تھا ایک آہنی دیوار سے مستحکم بند کر دیا تھا قرب قیامت میں وہ دیوار ٹوٹ جائے گی اور یہ غارت گر قوم دنیا میں پھیل جائے گی کوئی ان سے مقابلہ نہ کر سکے گا آخر آسمانی وبا سے خود بخود مر جائیں گے اس واقعے کی تفصیل کچھ یوں ہے کئی ہزار سال پہلے روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالی کے ایک ولی کی حکومت تھی ان کا نام اسکندر اور لقب ذوالقرنین تھا آپ علیہ السلام خضر علیہ السلام کے خالہ زاد بھائی تھے آپ کو دنیا کی بادشاہت اور مشرق اور مغرب کے سفر کا اعزاز بھی حاصل تھا یعنی ایسٹ ترکستان حاصل تھا
एक मरतबा आप रहमतुल्लाह अलैह शुमार की जानिब सफर के दौरान तुर्किस्तान के मशरकी किनारे वाक़ दो बुलंद व बाला पहाड़ के दरमियान पहुंचे। इन पहाड़ों के एक तरफ याजूज और माजूज आबाद थे, जबकि दूसरी तरफ एक और कौम रहा करती थी। उस कौम के लोगों ने आप रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में याजूज और माजूज के फसाद फैलाने की शिकायत की और साथ ही माल की पेशकश करते हुए एक मजबूत दीवार बनाने का कहा। याजूज और माजूज दूसरी तरफ न आ सके। याजूज और माजूज इंसानी और काफिर थे। ये जिस जानदार के पास से गुजरते उसको खा जाते थे। ये मौसम बहार में अपनी गारों से निकलकर सब्जा खा जाते और खुश्क चीजें उठाकर ले जाते थे। उनके पंजे और दांत दरिंदे जैसे और उनके बाल इतने लंबे थे कि जिस्म छुपा लेते थे। हजरत ज़ुल्करनैन रहमतुल्लाह अली ने कौम की माल की पेशकश कबूल न की, बल्कि फरियाद रस्सी करते हुए फरमाया, मुझे तुम्हारे माल की हाजत नहीं बल्कि जिस्मानी कुव्वत के साथ मेरी मदद करो। चुनाचा आप पत्थरों के साइज के मुताबिक लोहे के टुकड़े मंगवाए और जमीन खोदने का हुक्म दिया। जब पानी निकल आया तो आपने पहले पत्थर रखवाए और फिर पिघले हुए तांबे के जरिए उन्हें जमा दिया। इसके बाद लोहे के टुकड़े पहाड़ की बुलंदी तक ऊपर नीचे रखवाए। इन टुकड़ों के दरमियान लकड़ी और कोयला भर दिया और आग लगवा दी और फिर ऊपर से पिघला हुआ तांबा दीवार में फैला दिया। यूं एक मजबूत दीवार तामीर हो गई। ये दीवार कब टूटेगी? याजूज माजूज कैसे आजाद होंगे? इससे मुतालिक एक हदीस शरीफ में है कि बेशक याजूज माजूज रोजाना दीवार तोड़ते रहते हैं। जब वो मुकम्मल करीब टूटने के होती है तो उनको सूरज की किरणें नजर आती हैं। इतने में उनका बड़ा कहता है कि चलो बाकी कल तोड़ेंगे। तो अगले दिन अल्लाह अज़्ज़वजल इस दीवार को पहले से भी ज्यादा मजबूत कर देते हैं। जब उनकी कैद की मुद्दत खत्म हो जाएगी और अल्लाह ताला उन लोगों के सामने जाहिर करना चाहेंगे तो इस दिन जब वो सूरज की किरणें देखेंगे तो उनका बड़ा कहेगा, चलो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल बाकी कल तोड़ेंगे। जब वो अगले दिन आएंगे इंशाअल्लाह कहने की बरकत से दीवार उतनी ही होगी जितनी छोड़कर गए थे। यूं वो बकिया दीवार तोड़कर बाहर आ जाएंगे। दीवार तोड़ने के बाद ये जमीन में खूब कत्लो गारत गिरी करेंगे। ये सब कयामत के करीब होगा। फिर लोग अपने इलाकों और बथरों को लौट जाएंगे। तब याजूज माजूज निकलेंगे और वो हर बुलंदी से दौड़े हुए आएंगे। वो मुसलमानों के इलाकों को रौंद डालेंगे। जिस चीज पर से गुजरेंगे उसको तबाह बर्बाद कर देंगे। जिस पानी पर से गुजरेंगे उसको साफ कर देंगे। हजरत ईसा अलैहि सलाम उनके लिए हलाकत की दुआ फरमाएंगे तो अल्लाह अज़्ज़वजल उनकी गर्दनों में कीड़े पैदा फरमाएगा जिससे ये फौरन मर जाएंगे। पूरी जमीन पर उनकी लाशों की बदबू फैल जाएगी। फिर अल्लाह अज़्ज़वजल एक किस्म के परिंदों को भेजेगा और जब अल्लाह के इल्म में तयशुदा वक्त पूरा हो जाएगा तो वो अल्लाह के हुक्म से जमीन पर निकलेंगे, क्योंकि उनका जुग्राफिया महले वकू यानी सदर दुल्करनैन किस जगह वाकई है और कौम याजूज और माजूज कौन सी कौम है और इस वक्त कहां रहती है, इस पर शरीयत के अहकाम का मदार नहीं है, ना ही इस पर निजात का मदार है और ना ही इस पर कोई इस्लामी अकीदा मौकूफ है, इसलिए इसका सराहतन जिक्र नहीं किया गया है। ईमान लाने और एतिकाद रखने की चीज सिर्फ इतनी है जो कुरान और अहदीस सहीहा में आ गई है। बाकी ये दावा साइंस की तरक्की की वजह से अब दुनिया का कोई चप्पा चप्पा नहीं बचा, इसलिए ये दावा गलत और बेदलील है। ऐसी बातें सर अरसर जुल्म की बातें हैं, क्योंकि जिस दीवार की और जिस कौम की हक ताला ने खबर दी है वो सही और दुरुस्त है और इस पर ईमान लाना वाजिब है और इसकी तकदीर और तस्दीक फर्ज है। मगर हम नहीं जानते कि ये दीवार कहाँ मौजूद है। बिलाशुबा अकलन
ये मुमकिन है कि हमारे और उनके दरमियान बड़े बड़े समंदर और पहाड़ हाइल हैं। और फजलाए जुग्राफिया का ये दावा है कि हमने तमाम जमीन को छांट डाला और हम बहरे बर्ड और खुश्कोतर की अहाता कर चुके हैं और अब कोई भी जगह हमसे छुपी हुई नहीं। सो महज ये दावा है, सारी जमीन को ढूंढना और देख डालना तो बड़ी बात है। अभी तक पूरी आबाद जमीन को भी नहीं देखा जा सकता। जमीन का अभी बहुत सा ऐसा हिस्सा बाकी है जहां तक उनके कदम नहीं पहुंचे। अभी तक अतराफ जमीन में बहुत से पहाड़ और वादियां ऐसी मौजूद हैं कि उन तक फजलाए जुग्राफिया की रसाई नहीं हुई, खुसूसन शुमाल की जानिब बर्फानी पहाड़ों के पीछे और मुंतका बाड़दा की जानिब। ऐसी जमीन मौजूद है जहां आज तक कोई नहीं जा सका, बल्कि हकीकत यह है कि जमीन में भी एक मखसूस हद तय के बाद इंसानी रसाई अब तक नामुमकिन है। अल्लाह ताला ने कौम याजूज माजूज को पोशीदा रखा हुआ है और हमें उनसे मख्फी रखा हुआ है। वल्लाहु आलमु व रसूलु व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।